कुमार पलनी। नाम बोलो। मेरा नाम कुमार पलनी। मैं कितने तो साल 8 साल सऊदी में काम किया, 7 साल इंडिया में काम किया। कभी काम समझ गया आपने क्या करने? करो। समझ गए, करो। आराम आराम से करो और फुल भरो, एकदम आराम आराम से करो, फुल भरो। रुक जा रुक जा। बोलो, नाम बोलो। सर मेरा नाम कुमार, 7 साल काम किया इंडिया में, सऊदी में।